Building an online education business in 2024. *** title, 2024 में ऑनलाइन शिक्षा व्यापार बनाएं. *2024 में एक सशक्त ऑनलाइन शिक्षा व्यापार स्थापित करने के लिए एक रूपरेखा का अन्वेषण करें. यह विस्तृत मार्गदर्शन आपको डिजिटल शिक्षा उद्यमिता के चलते बदलते परिदृश्य में चलने में सहायक होगा. हेलो एवरीवन, आई एम दुर्लाव साकिया. आई ब्रिंग 6 years ऑफ एक्सपर्टीज इन द फील्ड ऑफ डिजिटल मार्केटिंग, having worked as a professional digital marketing expert for both digital marketing and IT companies. Building an online education business in 2024. *** title, 2024 mein online shiksha vyapar banaye. *2024 mein ek sashakt online shiksha vyapar sthapit karne ke liye ek rooprekha ka anveshan karein. Yeh vistrit margdarshan aapko digital shiksha udyamita ke chalte badalte paridrashya mein chalne mein sahayak hoga. **#**1 बदलते मंजर. शिक्षा क्षेत्र में हो रहे वर्तमान परिप्रेक्ष्य और उनकी नीतियों को समझें जो आपके ऑनलाइन उद्यम की नींव रखेगी. ***2 बाजार विश्लेषण और अवसर. एक संपूर्ण बाजार विश्लेषण करें ताकि आप छात्रों की विशेष आवश्यकताओं को पहचानकर आपका व्यापार उन्हें पूर्ण कर सके. ***3 तकनीकी समक्रमण. शिक्षा अनुभव को बढ़ावा देने के लिए कटिंग एज तकनीकों का स्वागत करें ताकि आपका प्लेटफॉर्म प्रतिस्पर्धी बाजार में अग्रणी हो. ***4 पाठ्यक्रम विकसन. एक विविध और आकर्षक पाठ्यक्रम विकसित करें जो विभिन्न विषयों और कौशल स्तरों की आवश्यकताओं को पूरा करता है और एक बड़े दर्शकों को आकर्षित कर सकता है. ***5 स्ट्रेटेजिक साझेदारी. शिक्षा संस्थानों, उद्योग के नेताओं और समर्थ उद्यमियों के साथ तगड़ी साझेदारी बनाएं ताकि आपका व्यापार मजबूत हो सके. **6 उपयोगकर्ता केंद्रित दृष्टिकोण. अपने प्लेटफॉर्म को डिजाइन करने में एक उपयोगकर्ता का *** टाइटल, बिल्डिंग इन ऑनलाइन एजुकेशन बिजनेस इन 2024 *** एक्सप्लोर द ब्लूप्रिंट फॉर एस्टैब्लिशिंग अ थ्राइविंग ऑनलाइन एजुकेशन बिजनेस इन 2024. This comprehensive guide provides key insights, strategies, and trends to empower you in navigating the dynamic landscape of digital education entrepreneurship. **1 The evolving landscape, Understand the current trends and shifts in the education sector, shaping the foundation for your online venture. **2 Market analysis and opportunities, Conduct a thorough market analysis to identify opportunities and tailor your business to meet the specific needs of learners. **3 Technological integration, Embrace cutting-edge technologies to enhance the learning experience, ensuring your platform stands out in a competitive market. **4 Curriculum development, Develop a diverse and engaging curriculum that caters to different subjects and proficiency levels, attracting a wide audience. **5 Strategic partnerships, Form strategic partnerships with educational institutions, industry leaders, and like-minded entrepreneurs to strengthen your business. **6 User-centric approach, Prioritize a user-centric approach in designing your platform, ensuring a seamless and enjoyable experience for both educators and learners. **7 Monetization models, Explore effective monetization models that align with your business goals while providing value to your audience. **8 Marketing and branding, Craft a robust marketing strategy and build a recognizable brand, establishing your online education business as a trusted authority. *This guide equips you with the knowledge and strategies needed to build a successful online education business, poised for success in 2024. Free consultation. +91 9864855058. नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम दुर्लभ सैकिया है. मैं 6 साल के अनुभव के साथ डिजिटल मार्केटिंग विशेषज्ञ हूँ. मैंने कई डिजिटल मार्केटिंग कंपनियों और IT कंपनियों में काम किया है. इस चैनल पर मैं आपको डिजिटल मार्केटिंग के बारे में सभी चीजें सिखाऊंगा. मैं आपको दिखाऊंगा कि कैसे आप अपने व्यवसाय को ऑनलाइन बढ़ावा दे सकते हैं और अपने ब्रांड को दुनिया भर में स्थापित कर सकते हैं.
मैं इस चैनल को शुरू करने का कारण यह है कि मैं चाहता हूं कि हर कोई डिजिटल मार्केटिंग सीख सके। मैं चाहता हूं कि हर कोई अपने व्यवसाय को ऑनलाइन बढ़ावा दे सके और सफल हो सके। मैं हर हफ्ते नए वीडियो अपलोड करूंगा, तो कृपया इस चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरे वीडियो देखें। मैं आपको डिजिटल मार्केटिंग के बारे में सब कुछ सिखाऊंगा। धन्यवाद। थैंक्स फॉर वॉचिंग। नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का धन्यवाद करना चाहता हूँ जिन्होंने मेरे YouTube वीडियो को देखा और पसंद किया। मैं बहुत खुश हूँ कि आप लोगों को मेरा वीडियो पसंद आया। यह मेरे लिए बहुत मायने रखता है। मैंने इस वीडियो को बनाने में बहुत मेहनत की है। मैं चाहता था कि यह एक ऐसा वीडियो हो जो लोगों को कुछ नया सिखाए और उन्हें कुछ रोमांचक सिखाए। मुझे खुशी है कि मैंने ऐसा कर पाया। मैं आप सभी से अनुरोध करता हूँ कि कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरे वीडियो को लाइक और शेयर करें। मैं आपके समर्थन के लिए बहुत आभारी हूँ। धन्यवाद।